वीडियो बना वीडियो मोबाइल बंद दिया बस दिखे दिखे हमारी वीडियो बना बंद दिया तो मतलब दिखा दे मतलब मेरी बना और वीडियो बनाओ साहब ओके वीडियो बना जा रहे हैं वो देखने जा रहे थे वो बात कर रहे हैं फोटो देने फोटो दे रहे हो सेंटर जेल जेल है
ये जेल है, जेल जेल सेंटर जेल है ये जेल जो फिल्मों में लियो जी कई बार। कयामत कयामत अजय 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 देवगन वो उसे पानी से निकाल के ले जा शिप के थ्रू। वो कहाँ से निकाल रहा है पाइप से जिसमें तो मतलब पाइप से ही निकलती है वो। वेरी नाइस अजय देवगन कयामत से कयामत ये सेंट्रल जेल है अंडरग्राउंड है। ये ना वो डर लग रहा है मोबाइल गिर जाएगा। अरे मोबाइल डर लग रहा है। पानी खा रहा है सारा मुंह पे लग गया। ये क्या है जिसम क्या जी कमल है 40 करोड़ का ये बंगला कौन सी हसीना मान जाएगी। हाँ हसीना मान जाएगी इस बंगले में वो चर्च के ऊपर बंगला तो ये वाला ना ये वाला बंगला ये बंगला ये ना 40 करोड़ का। ये किसका बंगला आता है किसका जिमी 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 कहाँ पे रहते हैं यहीं पे डायमंड का बिजनेस करते हैं। जिमी डायमंड का बिजनेस करते हैं 40 करोड़ का बंगला आप निकाल देना। क्या होटल है होटल ओके।
अब ये या तो वही